सुना है चाय के बड़े शौकीन हो। तो एक एनर्जी टी की रेसिपी बता रही हूँ, लिख लो। इसके लिए हमें चाहिए तेज पत्ता, इलायची, काली मिर्च, मुलैठी, लौंग और अदरक या सूट। और जब तक इसे क्रश कर रहे हो पानी को गर्म करने रख दो। फिर इसे पानी में डालकर उबालने के लिए छोड़ दो। फिर इसे स्ट्रेन कर लो और अगर आप चाहो तो टेस्ट के लिए थोड़ा सा हनी भी ऐड कर सकते हो। काफ़ी स्ट्रॉन्ग चाय ब्रो, ये चाय पी के तो आप लोग पक्का मुझे याद करने वाले हो। ये चाय आपकी इम्यूनिटी बूस्ट करती है, डाइजेशन इंप्रूव करती है और आपको एनर्जेटिक फील करवाती है। वैसे तो अभी समर्स है तो ये टी थोड़ी गर्म पड़ सकती है, बट फॉर विंटर्स it is the perfect tea ever. Switch your regular tea with this and feel the natural boost.